মঙ্গলবার সচিবালয়ে জনজাতি কল্যাণ দপ্তরের উদ্যোগে আয়োজিত এক সাংবাদিক সম্মেলনে প্রধানমন্ত্রী জনজাতি উন্নত গ্রাম অভিযান প্রকল্প সংক্রান্ত যাবতীয় তথ্য তুলে ধরেন দপ্তরের সচিব দু হাজার চব্বিশ অর্থ বছর থেকে দু হাজার অর্থ বছর পর্যন্ত এই পাঁচ বছরে দেশের ত্রিশটি রাজ্য এবং কেন্দ্রশাসিত অঞ্চলের মোট তেষট্টি হাজার গ্রামকে চিহ্নিত করা হয়েছে এই পাঁচ বছরে এই প্রকল্পের মধ্যে পাঁচশো জেলা এবং দু হাজার সাতশো ব্লকের

जिसका मुख्य जो प्रोग्राम होगा इवेंट होगा वो झारखण्ड में होगा और इस स्कीम के पहले एक जो है महाशिविर में मंथन प्रोग्राम होगा जहां पर सारे डिपार्टमेंट वगैरह जो जो भी अपना प्लान बनाएंगे उसको रखा जाएगा प्रेजेंट किया जाएगा और उसके बाद उसका एक्शन प्लान फाइनलाइज किया गया ये जो महाशिविर है वो 27 सितंबर को नई दिल्ली में होगा इस महाशिविर में हमारे यहाँ से भी जो ट्राइबल वेलफेयर डिपार्टमेंट उसके अलावा कुछ और भी डिपार्टमेंट भी पार्टिसिपेट करेंगे आपको बताया ट्राइबल वेलफेयर डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बहुत सारे इनिशियेटिव ट्राइबल वेलफेयर ले रहा है जिसमें जैसे स्कॉलरशिप है हेल्थ केयर है एजुकेशन है लाइवलीहुड है जैसे आपको ट्रस्ट प्रोजेक्ट चल रहा है जिसमें चौदह सौ करोड़ रुपए खर्च किए जा रहे हैं इसके अलावा फॉरेस्ट राइट्स एक्ट इम्प्लीमेंट किया जा रहा है तो ये जो स्कीम होगी इन सब के ऊपर एक तरह से मैं बोलूंगा टॉपअप है या उसको ही एक्सपैंड करेगी ये जो नई स्कीम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की है वो उसके साथ ही उनके सारी चीजों को सपोर्ट करे 유로 리포트버트 리포라.